बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तो ये है डिपार्टमेंट ऑफ ईस्टर्न मेडिसिन की लैब। तो यहाँ हमने कफ सिरप बनाया जिसके अंदर हमने 6 इंग्रेडिएंट लिए। तो सबसे पहले जो हमने लिया वो है लसूड़ियाँ, जिसको हम सिपस्तान भी बोलते हैं। तो ये है सिपस्तान। दूसरे नंबर पे हमने गुलसूफ़ा लिया, ये गुलसूफ़ा है। तीसरे नंबर पे हमने मुलट्ठी ली, ये मुलट्ठी है। और चौथे नंबर पे हमने उनाब लिया, ये उनाब है। तो पाँचवें नंबर पे हमने गौज़बन लिया और छठे नंबर पे हमने गुल बिनफ्शा लिया। तो इन 6 इंग्रेडिएंट को इक्वल क्वांटिटी में लेकर इनको रात को भिगो के रख देना है। सुबह बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद इनको फ़िल्टर कर लेना है मलमल कपड़े से। तो बाकी जो पानी बचे उसको मेजर कर लेना है। मेजर करने के बाद 1 लीटर के अंदर 1.5 kg चीनी ऐड करनी है। फिर 10 मिनट इसको काई करने के बाद मोती बनना स्टार्ट हो जाएगा तो सिरप